ইয়েস গুড মর্নিং এভরিবডি ভেরি গুড মর্নিং ভেরি ভেরি ইম্পর্ট্যান্ট কিছু পয়েন্ট যেটা গত দিনের ওয়েবনারে কর্পোরেট ওয়েবনারে প্রশ্ন করা হয়েছিল যে যে লিডাররা প্রশ্ন করেছিলেন তো সে প্রশ্নর পরিবর্তে অ্যাস্ত্যার কী উত্তর দেন সেটা আজকে আপনারা এই ভিডিও থেকে শুনবেন একদম শুরু থেকে শেষ পর্যন্ত শুনবেন আশা করি এটা সকলেই বুঝতে পারবেন আর এটা সম্পূর্ণ ভিডিওটা হবে আপনার হিন্দিতে তো সকলেই শুনুন সেদিনের প্রত্যেকের প্রশ্নে এসআর কি উত্তর দিয়েছিলেন थैंक यू आप जानते हैं सभी व्यापारियों के बारे में जो सुन रहे हैं और सरकार की परेशानियों का पालन कर रहे हैं और उन्होंने क्या देखा और आपको किन चीजों का सामना करना पड़ा अब जब एस का मामला खत्म हो गया है तो हम निश्चिंत हो सकते हैं कि जो कुछ भी हमने झेला है उसके लिए आगे का रास्ता होगा हम बंद नहीं हुए हैं तो मैं चाहता हूं आपसे ये पूछना चाहता हूं एस केस के बंद होने से हमारी नई कंपनी पर क्या असर पड़ेगा और संस्थापकों पर इसका असली असर क्या होगा शून्य असर आपके इस महत्वपूर्ण सवाल के लिए बहुत बहुत धन्यवाद वो शून्य असर मुझे कुछ भी नहीं करना है मुझे व्यापार करने से बिल्कुल भी रोका नहीं गया है और ऊह यह एक पूरी तरह से खुला बाजार है अच्छी खबर है मैंने कभी नहीं चाहा या कभी मेरा इरादा नहीं था आप जानते हैं किसी भी सुरक्षा ऊह कानून या ऊह नियमों का उल्लंघन करने का कभी नहीं कभी नहीं ठीक है यह मेरा वचन है तो हम नियमों के अनुसार काम करेंगे एक विनियमित कंपनी बनेंगे हम पूरी कोशिश करेंगे कि कोई भी खामी न रहे और आप जानते हैं पेशेवरों की मदद लेंगे ताकि हम सभी कमियों को दूर कर सकें न कोई ऊह गलती और न ही कोई ऊह कमजोर जगह लेकिन इसका वर्तमान या भविष्य पर कोई महत्वपूर्ण या दीर्घकालिक असर बिल्कुल भी नहीं है मी तो ऐसा कुछ नहीं है कि ओह आपको यह अलग तरीके से करना होगा कुछ नहीं हम ठीक हैं हम हमेशा की तरह व्यवसाय कर रहे हैं और भविष्य पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा मैं हर सेकंड एक व्यवसाय खोल सकता हूं अगर मैं चाहूं तो एक दिन में छियाली हजार व्यवसाय खोल सकता हूं ठीक है प्रश्न के लिए धन्यवाद डॉ बिल आपको देखकर अच्छा लगा उन्होंने कहा आपको कब यह एह एहसास हुआ कि नई दिशा में बदलाव की आवश्यकता है धन्यवाद मैं बहुत सीधा कहूंगा और मुझे इसका उत्तर वास्तव में पता है क्योंकि मैंने इसके बारे में एक वर्ष से भी अधिक समय पहले ही सोचा था और इस पर एक वर्ष से भी अधिक समय से काम चल रहा है टीम के पतन से पहले भी मैं उन लोगों के लिए स्पष्ट कर देना चाहता हूं जो ऐसा सोचते हैं ओह आप बंद हो गए आप असफल हो गए नहीं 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 नहीं। ऑन पैसिव असफल नहीं हुआ इसने रिकॉर्ड तोड़ दिए हम ये सब जानते हैं हमारे पास सब कुछ है ये केवल बेहतर करने का एक जानबूझकर लिया गया निर्णय है ध्यान निष्क्रियता पर नहीं है ध्यान सपने पर है क्या आप फल चाहते हैं या हम पहरेदार से बहस करना चाहते हैं ठीक है मैं फल चाहता हूं अपनी नजर फल पर रखो ये नहीं बदला क्या मैं निष्क्रियता पर काम कर सकता हूं कोई रोक नहीं है ठीक है क्या यह समझदारी है क्या यह अच्छा है तो जब मैंने कहा केवल भगवान ही निष्क्रिय दुनिया को बंद कर सकते हैं नहीं भगवान ने निष्क्रियता को बंद नहीं किया भगवान ने हमें एक बेहतर रास्ता दिखाया हुँ, हुँ. उन्होंने कहा अरे हाँ तुम अच्छे हो ऐश ठीक है और टीम भी तुम अपनी पूरी कोशिश कर रहे हो सब कुछ लेकिन मैं तुम्हारा दिल देखता हूं तुम्हारा काम देखता हूं मैं तुम्हें एक बेहतर रास्ता दूंगा और मैं तुम्हें आगे बढ़ाऊंगा ठीक वैसे ही जैसे कल रात हुआ रातों रात एक एप्लीकेशन कोई सांस बेकार नहीं गई क्या आपको लगता है कि यह मेरा काम है इसे पंत कहो जो चाहो वो कहो मैं अपने भगवान अपने प्रभु अपने सृष्टिकर्ता के साथ अच्छा रहना पसंद करूंगा बजाय उन सब बेकार कीड़ों के मैं एक दृढ़ आस्तिक हूं और भगवान के बिना मैं शक्तिहीन हूं हाँ मैं एक दृढ़ आस्तिक हूं मेरा विश्वास मजबूत है और मुझे विश्वास है कि इसमें भगवान का हाथ है क्या मैं भगवान को व्यापार करने में या बिक्री में या ला रहा हूं इनमें से कुछ भी नहीं ठीक है लेकिन मुझे सच्चा रहना होगा मैं कोई हीरो नहीं हूं मैं कोई बहादुर आदमी नहीं हूं या मैं कोई खास नहीं हूं मैं बस अपने बुलावे के प्रति ईमानदार हूं शायद मुझे हमारे भगवान ने परखा है और मैं बस देखता हूं आप जानते हैं मैंने इसके लिए कोशिश की थी लेकिन इससे कहीं बेहतर मिला क्या मैं इसके साथ जाऊं या बस उसी पर टिका रहूं आप जानते हैं चीजें पुरानी होती जा रही हैं इसमें गलत क्या है आज की आधुनिक टेक्नोलॉजी प्रकाश वर्ष की अविश्वसनीय गति से लगातार आगे बढ़ रही है और यह एक बहुत ही अच्छी बात है कि उसने हमारे जीवन में हमारी यात्रा के दौरान सही और उपयुक्त लोगों को हमारे साथ रखा है इसने हमें छंटाई करने के लिए बहुत अच्छी विशेषज्ञता दी है जिससे हम और अधिक प्रभावी अधिक कुशल हो सके बहुत अच्छा है यह वास्तव में जरूरी था कभी कभी थोड़ा बदलाव बहुत जरूरी होता है कभी कभी आपको यह लग सकता है कि आपको सब कुछ हाँ सब कुछ बिल्कुल नए सिरे से फिर से शुरू करना पड़ेगा जैसे कि आपने पहले कभी कुछ किया ही ना हो नहीं जो कुछ हमने किया है जो कुछ हमने बनाया है जिस पर हमने मेहनत की है वह सब हमारे अंदर है वह कहीं नहीं जा रहा ज्ञान अनुभव भावनाएं ये सब आत्मा यह सब एक संचय है ये एक संयुक्त ऊर्जा और शक्ति है हम सात साल पहले नहीं जा रहे हैं हम सात साल पीछे नहीं जा रहे हैं हमारे पास वे सात साल हैं हम उन पर ही नहीं बल्कि सात आठ साल पहले की उस ऊर्जा के साथ एक नई दिशा में आगे बढ़ रहे हैं संयुक्त प्रयास हम एक बहुत ही बेहतर और अधिक अनुकूल स्थिति में हैं, बहुत ही तेज गति से अधिक प्रभावी ढंग से और अधिक सफल होकर एक बिल्कुल नई और उज्जवल दिशा में आगे बढ़ रहे हैं तुम जानते हो उस खूबसूरत और शानदार सपने की ओर जिसे हम सभी मिलकर साझा करते हैं और साकार करना चाहते हैं तो हम भविष्य में इन घटकों का अनावरण करते समय निश्चित रूप से उत्साहित होंगे लेकिन मैं एक शब्द और दोहराने जा रहा हूं और फिर इस विषय को यहीं समाप्त करूंगा एक तीर की तरह है, ठीक है तो हम इस बाजार में कुछ बहुत ही तेज और प्रभावी चीज के साथ सफलतापूर्वक प्रवेश करेंगे इसे हमारी ताकत समझो जिसमें हम माहिर हैं लेजर जैसी फोकस चिकनी जैसे विस्कॉन्सिन के सफेद चीज पर तलवार चलाना ठीक है और फिर जब आप इसे वास्तव में कर रहे होंगे और प्रभावी ढंग से उपयोग कर रहे होंगे तो हम निश्चित रूप से स्थिरता लाएंगे विस्तार करेंगे और इसे आगे बढ़ाएंगे ठीक है अगर इंजीनियर सुशांत अगर आप सोचें तो पहले हमने क्या किया था हमारे पास एक दो तीन चीजें थीं, जैसे कई इंटें जो हमारे साम्राज्य की नींव बनाती है, है ना जैसे कि अगर आप चाहें तो एक बड़े सिर या नाक के साथ आगे बढ़ना तो कल्पना कीजिए एक हवाई जहाज की जो आसमान में ऊंचा उड़ना चाहता है लेकिन उसके सामने एक बड़ी चौड़ी पट्टी या दीवार है नहीं या एक नाव उनकी नाक अंडाकार धारदार और नुकीली होती है तो वे पानी या हवा या किसी भी वस्तु में प्रवेश कर सकते हैं और अगर वह सादृश्य समझ में आता है तो यह उस बाजार की तरह है हम घुसने और गुजरने जा रहे हैं और फिर अधिक से अधिक का पालन करेंगे। यह मूल रूप से है आप जानते हैं वर्तमान कंपास रीडिंग या गाइडिंग क्या है जो आप दिशा के लिए या तो तकनीकी या नैतिक रूप से भी या यहाँ तक की उपयोग कर रहे हैं ऊर्जावान है। रूप से यह क्या है कि आप एक दिशा के संदर्भ में देख रहे हैं कि हम कहां जा रहे हैं और आप यहाँ से कैसे आगे बढ़ने की योजना बना रहे हैं मुझे लगता है कि यह काफी सरल है मैं इसे सबसे सरल तरीके से रखने जा रहा हूं उस सपने को पूरा करने के लिए हमारे पास एक बहुत ही स्पष्ट गंतव्य है वह मंजिल वह सपना अभी भी बरकरार है। इसलिए हम काम पर गए और तरीके वाहन ऑपरेशन जो हम उपयोग कर रहे हैं या उपयोग कर रहे हैं हम हमें वहां नहीं ले जा रहे हैं जहां हम जाना चाहते हैं यथार्थता समय कुशल या उचित तरीका हमारे मानकों तक नहीं और हम दो के साथ सामना कर रहे संभवतः तीन परिदृश्य लेकिन सबसे अधिक संभावना या तो पैचिंग पर रहती है और उस इकाई के लिए अधिक भावनात्मक होती या है। एक संलग्न या यह तरीका हमें नहीं ले जा रहा है हम दिशा बदलने जा रहे हैं एक अलग वाहन लेकिन सपना बरकरार है मंजिल बरकरार मेरा है। मतलब है ज्यादातर लोग तीसरे परिदृश्य के बारे में सोचेंगे यह बहुत दर्दनाक है यह बहुत कठिन है अगले जन्म में मिलते हैं अलविदा हमने सबसे कठिन चुना सबसे आसान नहीं सबसे तेज नहीं सुविधाजनक नहीं हमने सभी प्रदूषित सामानों को पूरी तरह से जाने देने का फैसला किया कुछ भी नहीं लेने के लिए कबाड़ का एक टुकड़ा नहीं कुछ भी नहीं। ऐसा नहीं है कि यह बुरा है ऐसा नहीं है कि हम इसे अस्वीकार करते हैं या इसे कमजोर करते हैं यही हम हैं, यह एक खूबसूरत हिस्सा है हमारी यात्रा का एक बड़ा अध्याय है आप इसे काट नहीं सकते यह हुआ और यह मूल्यवान था यह उपयोगी था लेकिन इसने हमें एक बेहतर वाहन एक बेहतर दिशा भी सिखाई और कोई गलती न करें हम किसी भी कीमत पर उस सपने को प्राप्त करने जा रहे हैं जो कुछ भी लेता है तो हम कहा हैं और वह सब और कंपास और यह ठीक है जैसा कि हमने कहा हम आपको बताने जा रहे हैं कि आपको कब जानना चाहिए यह कब हो गया काल यह इतना आसान है आज की तरह मैं शेखी बघार नहीं रहा था आप एक सर्वेक्षण करने जा रहे हैं। रहेस नौ में पॉपअप में वह यू जिसे आपने देखा था कि आपने आज क्लिक किया है आपने अभी देखा है यह जीवन था मैंने इससे पहले तुमसे एक शब्द नहीं कहा यह नई थीम है आप हमारे शब्दों के आगे कार्रवाई देखने जा रहे हैं और फिर आप इसके बारे में डिंग मार सकते हैं, और आप इस पर गर्व कर सकते हैं और आप आप बात करते आप हैं। उस पर प्रतिक्रियाओं को जानते हैं क्योंकि हम में से कई लोग हैं जो जीवन कर रहे हैं और बहुत सक्रिय हैं। लेकिन मुझे अच्छा लगा कि ऐसे लोग हैं जिनके पास यह सब करने का समय नहीं हो सकता है लेकिन वे अभी भी इतने व्यस्त हैं इसलिए यद्यपि हम उन्हें दैनिक आधार पर नहीं देख सकते हैं यह बहुत आश्वस्त करने वाला यह यह देखने के लिए कि इसके साथ कितने लोग बोर्ड पर हैं। इसलिए मैं सिर्फ यह जानना चाहता हूं कि इसने आपको कितना आग लगा दी और इस महान नई तकनीक और सर्वेक्षण की प्रतिक्रियाओं से आप कितने आश्चर्यचकित सचमुच बहुत बहुत धन्यवाद तेरी। मुझे सवाल पसंद है और यह बहुत आकर्षक है यह बता रहा है यह मूल्यवान था खोज तो शायद आइए यथार्थवादी बने आपकी तरह शायद मेरे मन में एक विचार था कि संभवतः ज्यादातर लोग अपने रास्ते चले गए हैं अब इसमें कोई दिलचस्पी नहीं है या कम से कम कम लोग तो सर्वेक्षण में भरने वाले लोगों की संख्या से यह पहले से ही बता रहा है कि इतने सारे लोग अभी भी आसपास हैं और अपनी बात को आवाज देने की परवाह तो है, है, करने दो और ठीक है जैसे जब आपके पास सामान्य रूप से एक नियमित सर्वेक्षण होता है तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता <laughs> जैसे ओ मैं नहीं कर सकता मुझे इसे खत्म करने दो या हो सकता है कि उन्हें आपको पुरस्कार या कुछ और रिश्वत देनी पड़े ताकि आप इसे भर सकें ठीक है या वे आपको ऐसा करने के लिए परेशान करते हैं यह प्रेम से है लोग वापस आते हैं वापस आते हैं यह इसके प्रति लगाव को दर्शाता संख्या है। संख्या बता रही है और आवृत्ति अधिक बता रही है और पहले प्रश्न पर जाना पसंद है इसलिए खुद को सोचकर मैं सोच रहा हूं कि लोगों को आधे रास्ते की तरह होना चाहिए लेकिन देखने के लिए लगभग मत भूलो कि बॉक्स में कुछ खराब सेब हो सकते हैं जो जानबूझकर चीजों को प्रभावित करना चाहते हैं यदि उनके पास कुछ नकारात्मक है तो वे इसे चुनेंगे। हम यह जानते हैं लेकिन यह लगभग 100 प्रतिशत पूरी तरह से प्रतिबद्ध है यह दिमाग चक्रा देने वाला है दूसरा मैं आपको बताऊंगा मेरे पास खाता नहीं है और मैंने मतदान किया क्योंकि जाहिर है कि यह एक परीक्षण है न कि मुद्रीकृत खाते की तरह मैंने एक 180 दिन चुने नब्बे नहीं लेकिन आप में से अधिकांश ने जो कुछ भी चुना है मैंने उसका चयन न करें तो और आखिरी टुकड़ है सबसे यथार्थवादी प्रभावी व्यावहारिक व्यक्तिपरक क्योंकि हम आपको अपनी नई श्रृंखला के माध्यम से शिक्षित कर रहे हैं और ऐसा लगता है कि आप ध्यान दे रहे हैं आप अच्छी तरह से लगे हुए हैं और आप महसूस करते हैं कि यह एक नए वाहन का समय है उस एक को स्क्रैप करें बहुत समस्याग्रस्त यह कहीं नहीं जा रहा है ठीक है हर तरह से इसे बंद नहीं किया जा रहा है इसे कभी बंद नहीं किया गया यह व्यापार में है अगर मैं आपको व्यवसाय में वापस बताता हूं नहीं हमने कभी व्यवसाय नहीं छोड़ा हमेशा की तरह व्यापार। और मैं आपको अगली बार देखने के लिए उत्सुक हूं निश्चित रूप से अधिक रोमांचक समाचारों के साथ सब कुछ एक बेहतर दिशा में बदल रहा है मस्ती और एफ शब्द की बात करें तो मेरे पास आज आपके लिए दो और एफ शब्द हैं दो और एफ शब्द मैं तैयार हूं मैं तैयार हूँ ए सी सी पूर्ण और अंतिम निपटान। समाज सम्मत